आज तो इस चोर ने जंगल के शैतान को ही चुरा लिया है और यहीं कहीं पर छुपा दिया है। तो चलो सबसे पहले इस पालतू बत्तख को तोड़ कर देखते हैं। इस पालतू बत्तख को तोड़ने पर जंगल का शैतान मिलता है या नहीं। अरे इसमें तो जंगल का शैतान नहीं है। चलो अब इस जंगली बत्तख को तोड़ कर देखते हैं। इस जंगली बत्तख को तोड़ने पर जंगल का शैतान मिलता है या नहीं। अरे दोस्तों, इस जंगली बत्तख में भी जंगल का शैतान नहीं है। अब यह पालतू कुत्ता ही बचा है। इसको तोड़ने पर जंगल का शैतान मिलेगा या नहीं, उसको देखने से पहले रुक जा बेटा, मुझे पता है तुम्हारे मोबाइल में मैजिक नहीं हो रहा है। मैजिक करने के लिए सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है, फिर उसके बाद इस जादुई बटन पर टैप करना है और यूज दिस साउंड दबा के रखना है और कुछ इस प्रकार का मैजिक होगा। अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा है मेरी बातों पर, तो बेटा तू खुद ही करके देख ले। अरे दोस्तों, इसमें जंगल का शैतान तो नहीं, लेकिन घर का शैतान तो जरूर मिल गया।